ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਮੈਂ ਦੀਪਨ ਅਕਾਲ ਚੈਨਲ ਦੇਖ ਰਹੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਦਾ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਜਿਸ ਲੋਕ ਸਭਾ ਸੀਟ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ ਉਹ ਬਹੁਤ ਹੀ ਅਹਿਮ ਸੀਟ ਹੈ ਉਹ ਸੀਟ ਹੈ ਨਾਰਥ ਵੈਸਟ ਦਿੱਲੀ ਇਸ ਸੀਟ ਤੇ ਕਈ ਦਿੱਗਜ ਉਮੀਦਵਾਰਾਂ ਨੂੰ ਟਿਕਟ ਦੇ ਕੇ ਚੋਣ ਦੰਗਲ ਵਿੱਚ ਉਤਾਰਿਆ ਗਿਆ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਉਮੀਦਵਾਰਾਂ ਦੀ ਜੇ ਭਾਜਪਾ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਤਾਂ ਭਾਜਪਾ ਨੇ ਪ੍ਰਸਿੱਧ ਸੂਫੀ ਸੰਗੀਤਕਾਰ ਹੰਸ ਰਾਜ ਹੰਸ ਨੂੰ ਇਸ ਟਿਕਟ ਤੇ ਉਤਾਰਿਆ ਜਦਕਿ ਆਪ ਵੱਲੋਂ ਗੁਗਨ ਸਿੰਘ ਨੂੰ ਚੋਣ ਮੈਦਾਨ 'ਚ ਉਤਾਰਿਆ ਗਿਆ ਉੱਧਰ ਕਾਂਗਰਸ ਵੱਲੋਂ ਰਾਜੇਸ਼ ਲਿਲੋਠੀਆ ਨੂੰ ਟਿਕਟ ਦੇ ਕੇ ਉਤਾਰਿਆ ਗਿਆ ਇਹ ਤਾਂ ਸੀ ਉਮੀਦਵਾਰ ਜੋ ਪਾਰਟੀ ਵੱਲੋਂ ਚੋਣ ਮੈਦਾਨ 'ਚ ਉਤਾਰੇ ਗਏ ਨੇ ਸੋ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਭਾਜਪਾ ਦੇ ਦਿੱਗਜ ਲੀਡਰ ਹੰਸ ਰਾਜ ਹੰਸ ਦੀ ਕਾਬਲੇ ਜ਼ਿਕਰ ਹੈ ਕਿ ਹੰਸ ਰਾਜ ਹੰਸ ਵੱਲੋਂ ਜਿੱਥੇ ਆਪਣੀ ਸੂਫੀ ਗਾਇਕੀ ਨਾਲ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਦਿਲ ਜਿੱਤੇ ਸੀ ਉੱਥੇ ਹੀ ਹੁਣ ਉਹ ਸਿਆਸਤ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਦਿਲਾਂ 'ਚ ਆਪਣੀ ਛਾਪ ਛੱਡਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਦਮ ਸ਼੍ਰੀ ਸਨਮਾਨ ਵੀ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੈ ਜੇ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਰਾਜਨੀਤਿਕ ਕਰੀਅਰ ਦੀ ਤਾਂ ਉਹ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ 2009 ਦੀਆਂ ਚੋਣਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਵੱਲੋਂ ਜਲੰਧਰ ਦੀ ਸੀਟ 'ਤੇ ਲੜੇ ਸੀ ਜਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਹਾਰ ਵੀ ਹੋਈ ਸੀ ਅਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹਨਾਂ ਨੇ 2014 'ਚ ਕਾਂਗਰਸ ਜੁਆਇਨ ਕੀਤੀ ਸੀ ਪਰ ਹੁਣ ਉਹ ਨਾਰਥ ਵੈਸਟ ਤੋਂ ਬੀਜੇਪੀ ਵੱਲੋਂ ਚੋਣ ਲੜਨਗੇ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਮੈਂ ਸ਼ੁਕਰ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦਾ ਕਿ ਕਹਿੰਦੇ ਨਾ ਮੈਂ ਨੀਵਾਂ ਮੇਰਾ ਮੁਰਸ਼ਦ ਉੱਚਾ ਅਤੇ ਇੱਕ ਹੋਰ ਆ ਕਿ ਖਸ ਖਸ ਜਿੰਨਾ ਕਦਰ ਨਾ ਮੇਰਾ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਵਡਿਆਈਆਂ ਮੈਂ ਗਲੀਆਂ ਦਾ ਕੂੜਾ ਰੋੜਾ ਅਤੇ ਸਾਹਿਬ ਮਹਿਲ ਚੜ੍ਹਾਈਆਂ ਅਤੇ ਦੂਜਾ ਸ਼ੁਕਰ ਹੈ ਮੇਰੇ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਹੀਰੋ ਮੇਰੇ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਹੀਰੋ ਆਨਰੇਬਲ ਪ੍ਰਾਈਮ ਮਿਨਿਸਟਰ ਨਰਿੰਦਰ ਭਾਈ ਮੋਦੀ ਸਾਹਿਬ ਕਾ ਔਰ ਹਮਾਰੇ ਰਾਸ਼ਟਰੀ ਅਧਿਆਕਸ਼ ਸਾਡੇ ਅਮਿਤ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਮੇਰੇ 'ਤੇ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਕੀਤਾ ਮੈਂ ਤਾਂ ਕਦੀ ਕਿਸਮਤ ਨਹੀਂ ਅਜਮਾਈ ਮੇਰੀ ਤਾਂ ਕਿਸਮਤ ਬਹੁਤ ਅੱਛੀ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਸਮਤ ਅਜਮਾਈ ਸੀ ਇਹਨਾਂ ਬੰਦਿਆਂ ਨੇ ਸੱਤਾ ਹਾਸਲ ਕਰਨ ਲਈ ਝੂਠ ਬਹੁਤ ਬੋਲਿਆ ਸੀ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਔਰ ਦੂਸਰਿਆਂ ਨੇ ਕਾਂਗਰਸ ਨੇ ਪਹਿਲਾਂ ਉਹ ਕੰਮ ਕਰਨੇ ਹੁਣ ਸਿਰ ਚੜਾਉਣੇ ਆ ਇਹੀ ਚੁਣੌਤੀ ਆ ਔਰ ਸੋਸ਼ਲ ਕਿੱਦਾਂ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈਗਾ ਪੂਰੇ ਦਿਨ ਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਗਾਇਕ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਰਹੇ ਹੋ ਸਵੇਰੇ ਕਿੰਨੇ 24 ਘੰਟਿਆਂ ਵਿੱਚ ਸੋਫੇ ਤੇ ਮੈਂ ਡੇਢ ਦੋ ਘੰਟੇ ਲੇਟ ਲਾਂ ਕਦੀ ਲੇਟ ਲਾਂ ਨਹੀਂ ਤੇ ਇੱਦਾਂ ਚੱਲ ਸੋ ਚੱਲ ਫਾਰਮੂਲਾ ਜੋ ਸਾਡੇ ਹੀਰੋ ਸਾਨੂੰ ਸਿਖਾਇਆ ਸਾਡੀ ਪਾਰਟੀ ਨੇ ਟ੍ਰੇਨਿੰਗ ਕੀਤੀ ਆ ਕਿਉਂਕਿ ਕੰਮ ਵੀ ਕੀਤਾ ਉਹ ਅਸੀਂ ਕੰਮ ਲੈ ਕੇ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਲੋਕਾਂ 'ਚ ਜਵਾਇਨ ਕਰਨੇ ਕੇ ਕਾਰਨ ਹੈ ਨਰਿੰਦਰ ਮੋਦੀ ਸਾਹਿਬ ਹਮਾਰੇ ਆਨਰੇਬਲ ਪ੍ਰਾਈਮ ਮਿਨਿਸਟਰ ਕੀ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਉਨਕੀ ਓਨੈਸਟੀ ਉਨਕੀ ਕਮਿਟਮੈਂਟ ਉਨਕਾ ਵਿਜ਼ਨ ਉਨਕਾ ਮਿਹਨਤ ਕਸ਼ ਹੋਣਾ ਔਰ ਇੱਕ ਸਧਾਰਨ ਪਰਿਵਾਰ ਸੇ ਉੱਠ ਕੇ ਇਸ ਅਹੁਦੇ ਪੇ ਬੈਠ ਕੇ 18-18-20 ਘੰਟੇ ਕਾਮ ਕਰਨਾ ਔਰ 5 ਸਾਲ ਮੇਂ ਯਾਰ ਇੱਕ ਵੀ ਛੁੱਟੀ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ ਐਸਾ ਬੰਦੀ ਕਹਾਂ ਪੈਦਾ ਹੋਤੇ ਹੈ ਇਸ ਵਜ੍ਹਾ ਸੇ ਬੀਜੇਪੀ ਮੇਂ ਆਇਆ ਹੂੰ ਮੈਂ ਬੜੀ ਬੜੀ ਬਾਤੇਂ ਤੋ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਤਾ ਹੂੰ ਜੈਸਾ ਗਾਣੇ ਮੇਂ ਸਾਫ ਸੁਥਰਾ ਬੈਲੈਂਸ ਰਹਾ ਹੂੰ ਰਾਜਨੀਤੀ ਮੇਂ ਵੀ ਰਹੂੰਗਾ ਯੇ ਜੋ ਹੋਣੇ ਵਾਲਾ ਹੁਆ ਹਮ ਸਭ ਮਿਲ ਕੇ ਸਾਥੋਂ ਕੇ ਸਾਥ ਪ੍ਰਾਈਮ ਮਿਨਿਸਟਰ ਕੋ ਅਰਜ਼ ਕੀਆ ਕਰੇਂਗੇ ਕਿ ਸਭ ਸੇ ਪਹਿਲੇ ਦਿੱਲੀ ਖੂਬਸੂਰਤ ਹੋ ਜਾਏ ਫਿਰ ਸਾਰਾ ਮੁਲਕ ਹੋ ਜਾਏ ਦਿਲ ਮੋਦੀ ਮੋਦੀ ਬੋਲਦਾ ਮੋਦੀ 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 ਦਿਲ ਮੋਦੀ ਮੋਦੀ ਬੋਲਦਾ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਮੇਂ ਸ਼ੋਰ ਦਿਲ ਮਾਂਗੇ ਮੋਦੀ ਮੋਰ ਅਬ ਮੈਂ ਇਸਸੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕਿਆ ਕਹੂੰ ਇਸਸੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕਿਆ ਕਹੂੰ ਨਿੱਤ ਖੈਰ ਮੰਗਾਂ ਸੋਹਣਿਆ ਮੈਂ ਤੇਰੀ ਦੁਆ ਨਾ ਕੋਈ ਹੋਰ ਮੰਗਦੀ ਹੋਵੇ ਮੋਦੀ ਜੀ ਦੀ ਉਮਰ ਲਮੇਰੀ ਦੁਆ ਨਾ ਕੋਈ ਹੋਰ ਆ ਜਾ ਰੇ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਕੀ ਜਨਤਾ ਪਤਾ ਕਿਆ ਕਹਿ ਰਹੀ ਹੈ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਪਤਾ ਕਿਆ ਕਹਿ ਰਹੀ ਜਨਤਾ ਐਕਸਾਈਟਡ ਹੈ ਕਹਿ ਰਹੀ ਹੈ 23 ਮਈ ਕੇ ਬਾਅਦ ਆ ਜਾ ਰੇ ਮੋਦੀ ਤੇਰਾ ਰਸਤਾ ਉਡੀਕਦਿਆਂ ਆ ਜਾ ਰੇ ਮੋਦੀ ਤੇਰਾ ਰਸਤਾ ਬੇਟੀ ਕੋ ਪੜ੍ਹਾਣੇ ਵਾਲੇ ਬੇਟੀ ਕੋ ਬਚਾਣੇ ਵਾਲੇ ਬੇਟੀ ਕੋ ਪੜ੍ਹਾਣੇ ਵਾਲੇ ਬੇਟੀ ਕੋ ਬਚਾਣੇ ਵਾਲੇ ਬੇਟੀ ਕੋ ਬਿਆਨੇ ਵਾਲੇ ਸਭ ਕਾ ਸਾਥ ਸਭ ਕਾ ਵਿਕਾਸ ਕਰਾਣੇ ਵਾਲੇ ਆ ਜਾ ਆ ਜਾ ਆ ਜਾ ਆ ਜਾ ਰੇ ਮੋਦੀ ਤੇਰਾ ਰਸਤਾ ਉਡੀ ਹੁਣ ਗੱਲ ਆਪ ਦੇ ਉਮੀਦਵਾਰ ਦੀ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਆਪ ਵੱਲੋਂ ਗੁਗਨ ਸਿੰਘ ਨੂੰ ਟਿਕਟ ਨਾਲ ਨਵਾਜ਼ਿਆ ਗਿਆ ਇੱਥੇ ਖਾਸ ਗੱਲ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਕਾਂਗਰਸ ਅਤੇ ਭਾਜਪਾ ਵੱਲੋਂ ਇੱਕ ਹੀ ਚੋਣ ਮੈਨੀਫੈਸਟੋ ਜਾਰੀ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਉੱਥੇ ਹੀ ਆਪ ਵੱਲੋਂ ਹਰ ਹਲਕੇ ਲਈ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਚੋਣ ਮੈਨੀਫੈਸਟੋ ਜਾਰੀ ਕੀਤੇ ਗਏ ਨੇ ਅਤੇ ਖੁਦ ਆਪ ਦੇ ਉਮੀਦਵਾਰ ਵੱਲੋਂ ਚੋਣ ਮੈਨੀਫੈਸਟੋ ਜਾਰੀ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਅਤੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਵਿਕਾਸ ਦੀ ਗੱਲ ਵੀ ਕੀਤੀ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਲੋਕਾਂ ਦੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਸਮੱਸਿਆ ਧਿਆਨ ਵਿੱਚ ਰੱਖੀਆਂ ਗਈਆਂ ਨੇ ਆਪ ਦੇ ਮੈਨੀਫੈਸਟੋ 'ਤੇ ਨਜ਼ਰ ਮਾਰਦਿਆਂ ਅਤੇ ਉਮੀਦਵਾਰ ਦੇ ਮੂੰਹੋਂ ਹੀ ਸੁਣਦਿਆਂ
कि उन्होंने वोटरों नूं लुभाउण लई की कहा। उत्तर पश्चिम लोकसभा में होगा क्योंकि ये ग्रामीण क्षेत्र है और इसमें हम ये कहें कि उत्तर पश्चिम लोकसभा एक मिनी दिल्ली के रूप में है। यहाँ सोसाइटी भी हैं, जे जे क्लस्टर भी हैं, अनऑथराइज कॉलोनियाँ भी हैं। तो उन सभी में सबसे पहले तो हम अपने उत्तर पश्चिम लोकसभा में शिक्षा के क्षेत्र में विशेष काम करना चाहेंगे क्योंकि हमारे इस लोकसभा में कॉलेज होने चाहिए, IIT हो और ITI भी हो। भी कम पढ़े लिखे बच्चे भी अपने ट्रेनिंग पा करके अपना जीवन यापन कर सकें और हमारा ये प्रयास रहेगा कि ग्रामीण परिवेश में रहने वाले हमारे बच्चे जो कि शहर की चमक दमक से दूर रहते हैं तो उनको उसी परिवेश में उसी क्षेत्र में एक अच्छी ऐसी एजुकेशन मिले कम पैसों में ताकि आने वाला जो समय है वो ये गिना जाए कि उत्तर पश्चिम लोकसभा एजुकेशन का एक हब है। इस क्षेत्र में हम बहुत ही मेहनत के साथ और सक्रियता के साथ काम करेंगे। और दूसरा हमारा ग्रामीण क्षेत्र है, कृषि का भी बहुत ज़्यादा वहाँ कार्य होता है तो उसमें जो स्वामीनाथन की रिपोर्ट है जो हमारे गोपाल जी ने अपनी दोनों मंडियों में जा करके एक कमेटी बैठाई है ताकि भी खेती करने वाले लोगों को एक विशेष सुविधा मिले, उसका लाभ मिले, तो उसको अभी हम प्राथमिकता के रूप में रख करके अपने कृषक भाइयों का एक विशेष योजना के तहत उनको लाभ पहुंचाने का काम करेंगे। दूसरा हमारा है कि भूमि अधिनियम जो है इसमें कुछ संशोधन की आवश्यकता है क्योंकि 33A वायलेशन है। उसमें जो है अगर 8 एकड़ जमीन किसी के पास है तो पूरी ही बेचनी होती है। अगर वो ये चाहे कि उसमें 150 गज या 1000 गज जमीन बेच करके मैं अपने परिवार का पालन पोषण कर सकूँ या विवाह शादियाँ कोई अपनी रिक्वायरमेंट है उसको मैं पूरा कर सकूँ तो वो आज उनके सामने चुनौती है कि या तो वो पूरी जमीन बेचें या किसी के कर्जदार हों। इसलिए 33A का जो वायलेशन है इसको हम खत्म करने का प्रयास करेंगे। इसके साथ साथ ही 81A ये भी एक ज़मीन पर जो एक वर्ष का अगर खेती नहीं करता तो डिपार्टमेंट बड़ी साजिश के तहत तो उनको जो है ग्राम सभा में उस ज़मीन को वेस्ट कर देता है ताकि मालिक का माल का हक समाप्त हो जाता है। तो इसके बारे में भी हम ये चाहेंगे कि हमारा जो ये 81 का जो प्रावधान है धारा जो है ये समाप्त हो ताकि हमारा कृषि पर निर्भर रहने वाले लोग जो एक अपना आराम और चैन की सांस ले सकें। इसके साथ ही हमारे यहाँ बड़ी समस्याएं हैं जीवन की कि कांग्रेस ने बड़ा विश्वासघात किया है हमारे साथ, विशेषकर ऐसी समाज के साथ कि उन्होंने कुछ दिन पहले करीब 30 साल पहले कुछ एक पट्टे दिए गए मकान बनाने के लिए और उस पर लिख दिया कि ये 9 वर्ष का हम पट्टा देते हैं आपको मकान बनाने हेतु। लेकिन वो ये भूल गए कि अगर 9 वर्ष तो गरीब आदमी बड़ी मेहनत मजदूरी करके 9 वर्ष में तो मकान बना पाता है लेकिन 9 वर्ष के बाद वो कहाँ जाएगा। और आज SDM कहीं भी किसी भी गाँव में जा करके नोटिस चिपका देता है कि आप अवैध बैठे हो, आप इस जमीन को खाली करो। तो हम ये चाहेंगे कि ग्राम सभा के द्वारा दिए गए सभी पट्टे जो हैं इनका मालिकाना हक हमारे हर उस शख्स को मिले जिसका ग्राम सभा द्वारा ये प्लॉट दिए गए हैं। उसके साथ ही बड़ी जलवंत समस्या है कि 74(4) के अंतर्गत जो ज़मीन ऐसी लोगों को दी गई वो 30-40 वर्ष से उस पर काबिज हैं, अपने परिवार का पालन पोषण कर रहे हैं। अगर एक्ट की हम बात करें तो 6 गिरदावरी होने के बाद ऑटोमेटिक वो ज़मीन उस मालिक के नाम हो जानी चाहिए
अगर कानून का हम जो है पालन करते हैं तो। लेकिन आज तक पिछली सरकारों ने इसमें कोई भी काम नहीं किया और आज भी वो गरीब परिवार जिसने बड़ी मेहनत से उस ज़मीन को संवारा है, उस ज़मीन को उसका जीवन यापन उसका हो रहा है, तो उनके सिर पर एक तलवार है जो कि हमारी आम आदमी पार्टी की सरकार ने विधानसभा में पारित करके सेंटर को भेज दिया था कि इन सबको मालिका ने हक दे दिया जाए, लेकिन सेंटर अभी भी उस पर जो है आँख नीचे बैठा है। तो इन गरीब लोगों की जो समस्याएं हैं इनका समाधान करने के लिए भी हम पूरा प्रयत्न करेंगे। यातायात की व्यवस्था है और मेट्रो का जो रूट है जो कि हमारा अभी रिठाला तक है, इसको रिठाला से भवाना और भवाना से नरेला तक और भवाना से नजमगढ़ तक, इसकी एक योजना है कि हम एक अच्छी सुव्यवस्थित व्यवस्था करके मेट्रो का परिचालन भी हो और यातायात का अच्छा साधन भी हो। हुण गल करनी बनदी जा कांग्रेस दे उम्मीदवार दी, यानी कि राजेश लिलोठिया दी। कांग्रेस दे एह उम्मीदवार चोणां दे विच इंदिरा गांधी दे नां दा सहारा लैके उतरे ने अते औरतां दी सुरक्षा दी गल भी करदे ने। इन्हां दा कहना कि इन्हां वल्लों इंदिरा गांधी दे नां ते इक औरतां लई ऐप शुरू कीती गई है। नाल ही इक पासे तां इन्हां वल्लों भाजपा दे उम्मीदवार हंसराज हंस नूं सही भाषा बोलण लई कहा जांदा है, पर दूजे पासे खुद राजेश वल्लों प्रधानमंत्री नूं चोर कहण दे विच जरा भी गुरेज नहीं कीता जांदा। एक मेरा प्रायोरिटी है जिसको मैं चाहता हूँ कि मैंने एक इंदिरा शक्ति ऐप लॉन्च किया जिसमें कोई भी लड़की अपने 4 टेलीफोन नंबर फीड करती है और इन केस ऑफ इमरजेंसी अगर उसको लगता है कि उसकी जान खतरे में है तो पावर बटन को दबाकर 4-5 बार अपने घर के उन 4 टेलीफोन नंबर पर मैसेज भेज सकती है विद लोकेशन कि मैं इस लोकेशन पर हूँ, मेरी जान खतरे में है, मुझे मदद पहुँचाई जाए। जो आज सीलिंग की मार पूरे दिल्ली को झेलनी पड़ रही है उसमें सबसे ज़्यादा जो प्रभावित क्षेत्र है वो दिल्ली देहात का क्षेत्र है जहाँ पर आमदनी के जरिए किराए के जरिए हैं और जहाँ जो हमारे दिल्ली देहात में रहने वाले गांव के लोग हैं वो थोड़े थोड़े से छोटे छोटे से गोडाउन बनाकर वहाँ पर किराए पे देकर अपनी रोज़गार कमाते हैं। लेकिन आज नोटबंदी के बाद GST के गलत इम्प्लीमेंटेशन के बाद और अब सीलिंग की मार को लेकर जिस तरीके से आज पूरा व्यापार प्रभावित हुआ है वो बड़े तकलीफ की बात है, दुख की बात है। तो मेरा ऐसा मानना है कि कांग्रेस पार्टी के समय भी इस तरीके की सीलिंग का मसले आए थे तो कांग्रेस के पार्टी के पास में एक्सपीरियंस है, हम उस एक्सपीरियंस का इस्तेमाल करते हुए दिल्ली के लोगों को सीलिंग से राहत पहुंचाएंगे, दिल्ली देहात के लोगों को राहत पहुंचाएंगे। राजेश लिलोठिया ने इस रैली में जनता से मिले प्यार के लिए धन्यवाद दिया और 12 मई को कांग्रेस को वोट देने की अपील की। दोबारा से अगर देश की अर्थव्यवस्था सुधारनी है, नौजवानों के भविष्य को उज्जवल बनाना है, महिलाओं की सुरक्षा करनी है, किसानों के लिए दोबारा से हम लोगों को धन्यवाद भैया, किसानों के लिए हम अच्छे भविष्य अगर चाहते हैं तो कांग्रेस पार्टी को सत्ता में लाना होगा। इस प्रोग्राम च आपां गल कीती नॉर्थ वेस्ट दिल्ली की, जानी लोगों की राय की ने उत्थे दे सियासी मुद्दे, तो जल्द ही एक होर लोकसभा सीट लैके थोड़े सामने हाजिर होवांगे। तद तक लई मैनू दो इजाजत, धन्यवाद।